मैं कहाँ से लाऊं, मुझे बता बिकता कहाँ है वो नसीब जो तुझे हमेशा के लिए मेरा कर दे। मैंने उससे पूछा कीमत क्या है मोहब्बत की। उसने भी हंस कर कहा आंसू भरी आंखें और उम्र भर का इंतज़ार। जो शख्स आपकी पुरखलूस मोहब्बत को ठुकरा दे वो शख्स दुनिया में किसी एक का भी नहीं हो सकता। तेरे नाम से मोहब्बत की है, तेरे एहसास से मोहब्बत की है। तुम मेरे पास नहीं फिर भी तेरी याद से मोहब्बत की है। इसके छोड़ जाने के बाद हम मोहब्बत नहीं करते। थोड़ी सी उम्र है किस किस को आजमाते फिरेंगे।